डीटीएस एंड टीवी इन्फो यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक सेटो बॉक्स है, इसके अंदर जीरो शो कर रहा है। इसी का एक इशू है, इसको रिपेयर करेंगे। पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर करें। आखिर इसके अंदर प्रॉब्लम कहाँ पे है वो उसको मैंने टेस्ट किया, आपको भी मैं बता देता हूँ। यहाँ से देखिए, आपको पता लग पाएगा। यहाँ से सप्लाई यहाँ आ रही है, यहाँ से ट्यूनिंग है, और यहाँ पे ये नहीं, यहाँ पे शॉर्टिंग है। देखना आप, ये शॉर्टिंग है। इस रेजिस्टेंस को बाहर निकाल देता हूँ मैं, तभी हमारा काम हो जाएगा। पहले इसके नंबर ले लेता हूँ, कितना नंबर का है ये। 472। इसके पास वाले रेजिस्टेंस को चेक करते हैं, उसके अंदर भी बचती कि नहीं बचती है। दोनों सेम ही है। यहाँ पे बीप नहीं बज रही है, यानी ये रेजिस्टेंस के अंदर प्रॉब्लम है। कुछ न कुछ तो प्रॉब्लम हुआ है। इसको मैं बाहर निकाल देता हूँ एक बार। चलने में थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ेगी आपको। आखिर में इसके अंदर प्रॉब्लम कहाँ थी, ये आईसी के अंदर ही थी। इसको मैंने हीट दी तो ये शार्प भी कर दिया, और साथ में ये शॉर्ट भी निकल गया है। इसका साथ में एक फिल्टर भी मैंने बाहर निकाला था। तो अभी हम लोग वापस इसको रेगुलेटिंग आईसी को लगाएंगे, तभी हमारा काम हो जाएगा। अभी शॉर्टिंग निकली कि नहीं निकली मैं आपको बता देता हूँ कि शॉर्टिंग निकल गई है। आईसी को मेरे को हीट करनी पड़ी और इसी से ये शॉर्ट निकला है। ये देखिए, दोनों आपस में शॉर्ट थे, ये बंद हो गया। और ये 1.8 की ये सप्लाई है, देखिए 1.8 की यहाँ पे सप्लाई आ रही है। और ये सप्लाई कहाँ जा रही है, देखो यहाँ पे शॉर्ट बता रहा था, ये शॉर्ट निकल गया है। यानी ये रेजिस्टेंस भी खराब नहीं थी, ये दोनों शॉर्टिंग थी। इसी के अंदर के ज़्यादा डस्टिंग के कारण से ये कोई मेटल गिर गया होगा, इसी कारण से ये शॉर्ट हुई थी। एक बार सेट ऑन कर देता हूँ मैं इसको, फिर बाद में इसको देखेंगे कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। इसके अंदर देखिए, यहाँ पे भी एक दो रेजिस्टेंस लगा के मैंने इसको पहले रिपेयर किया था। इसी सेट को रिपेयर किया था। मेरे को ये कैपेसिटर लगाना बाकी है, उसको लगा देता हूँ। इसके बाद सेट ऑन हो गया, देखिए सेट 110 नंबर आ गए। और चैनल चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये देख, चैनल भी चेंज हो रहा है, काम वर्किंग कर रहा है। इसको सेट को ऑन करके देख लेता हूँ एक बार। सेट हमारा चालू हो गया है, ये देखिए काम कंप्लीट कर रहा है। इसी के साथ में ये पिक्चर भी आ रही है। लेकिन इसके अंदर एक प्रॉब्लम है, यहाँ पे ऑडियो सेक्शन के अंदर देखिए, मैं वॉल्यूम तेज करता हूँ तो क्या आवाज़ सुनाई दे रही है। ये आवाज़ जो आप सुनाई दे रहे हो एक्स्ट्रा नॉइज आ रही है। तो इसको अलग से देखेंगे कि एक्स्ट्रा नॉइज क्यों आ रही है। लेकिन काम वर्किंग सही कर रहा है, जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। वो एक अलग से प्रॉब्लम है, लेकिन सेट हमारा कंप्लीट है। जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। अभी हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या थी मैं बता देता हूँ आपको। ये यहाँ पे 1.8 की जो सप्लाई थी, ये रेगुलेटिंग लगा हुआ है। तो इसके अंदर क्या कि इनपुट सप्लाई और 1.8 ये दोनों आपस में शॉर्ट हो गई थी। ये शॉर्ट होने का कारण यहाँ से था। मैंने इसकी एक रेजिस्टेंस चेंज की थी, ये आप देख सकते हो, ये दूसरे नंबर की रेजिस्टेंस है, इसको भी मैंने चेंज की थी। इसके बाद में भी ये सॉल्व नहीं हुआ, तो और जगह भी मैंने चेक किया, नहीं हुआ। फिर इसको मैं हीट देके उसको सही से
पेस्ट लगा के मैंने इसको सही से वापस हीट देके इसको तैयार किया, तो ये हमारा सेट ऑन हो गया। इस टाइम में ये सेट ऑन है। इसी साथ में एक इसके अंदर प्रॉब्लम थी। यहाँ पे कल मैं आईसी डाल के उसको सही कर लूँगा। यहाँ पे देखो ऑडियो मैंने आउट किया है, इसके अंदर खरखरी की आवाज़ थी, तो बाईपास करके यहाँ से मैंने एक जंपर लगाया है। यहाँ देखिए जंपर कैसे लगाया हुआ है, आप देख सकते हो। ऐसे ही आप जंपर लगा के आपको सेट को ऑन कर सकते हो। अगर ये ऐसी ख़राब हो जाएगी, मान लीजिए कि ये ऐसी आपकी ख़राब है, तो ऐसे जंपर लगा के आप इसको साउंड को ये ऑडियो आउट हो जाएगा। आपके टीवी में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ऐसा नहीं है कि उसकी साउंड कम आएगी कि वो आएगा, वो भी नहीं है, क्योंकि टीवी के अंदर खुद का एक एम्पलीफायर लगा होता है, उसी ऐसी की से वो ऑन हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ से सिंक मिल जाएगी, उसको ऑन हो जाएगा। यहाँ से ऑडियो तो आउट हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथ में मैंने देखो यहाँ से पूरा ये रिपेयर किया है, ये सेक्शन को लेके, और इसको मैं साफ करके इसको कंप्लीट किया है। तो ये हमारा सेट कंप्लीट हो गया है। इसी के कारण से यहाँ से शॉर्टिंग थी। इसी के साथ में ये पावर सप्लाई लगी हुई है। पावर सप्लाई पहले में ये सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे जीरो आ रहा था, तो जीरो का ये प्रॉब्लम था, वो मैंने सॉल्व कर दिया है। आपके भी सेट के अंदर ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो आप ठीक कर सकते हो। ये मेरा सेट इस टाइम में चालू है, ऐसा नहीं है कि बंद है। ये देखिए टीवी चालू है इस टाइम में, और इसका आवाज़ का था वो भी मैंने सॉल्यूशन कर दिया है। अगर आपके पास में भी सेट के अंदर ऐसी प्रॉब्लम है तो आप इसको चेक करके एक बार कंप्लीट कर सकते हो कि काम पे शॉर्टिंग है। आपको देखना पड़ेगा और तभी आप काम कर पाओगे। अगर आप नए टेक्नीशियन हो तो आप ऐसे वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, ताकि आपको पूरी नॉलेज मिलेगी कैसे शॉर्टिंग निकाली जाती है, कहाँ पे कितना वोल्टेज है, ये सब आपको मिलता है। हमारे टाइम में ये सुविधा नहीं थी। आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पुनः आपको इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का खूब खूब धन्यवाद।